अस्सलामुअलैकुम बस भाई तो मैं डिप्टी सरपंच लाइसर रिव्यू आउट इवेंट उंडू सर कौन सा वो तो श्योर बंगस बंगस वैली इधर यूर वो मैसा को एंजॉय करूं ये सब की नजर कौन सा वो रोड्स पे ऐसा कुछ एक काम चला कि बढ़िया बेहतरीन मसा के बढ़िया मेहनती से बेहतर सब सुन फिकर से की बढ़िया बेहतरीन दिल से ये काम के पर क्या सिस्टम है ये का और बिल्कुल चला जैसा कहीं जल्दी का सुनता है इस तरह ये फिकर माइल की जल्दी हर भी कर दिया जल्दी जल्दी कोई नहीं कैरी यार चला क्या है।